Friends, welcome and welcome back to my channel. I am Kiran Kokar, back with another video for you guys. So today's video is about my favorite sweaters which I like to include in winters to improve my winter closet. However, if you have been following me from quite some time, you must have seen my style is very basic, minimal and classic. So I'm not very fond of a lot of experimental clothing. I like to stick to my basic and minimal styling. That doesn't mean I shy away from styling different cuts and styles. However, होता है ना कि हर एक इंसान का एक styling vibe होता है that this is how you like to dress up too often. So mine is like that. Like I like to dress up very classic and chic and sophisticated way. Even if it is casuals, I like to keep my casuals also really basic, really very go-to outfits kind of way and not really in very experimental way. So if you're that kind of person, this video is meant for you. So keep on watching till the end because you will get to have an idea that by including these 4-5 pieces into your closet will make your winter worthy and not like you need to hold a lot of stuff into your closet. Aur ye 4-5 sweaters ki style hi agar aap apne paas rakhoge to bhi aapka pura winter closet will be sorted. So now without any further delay, let's get started and let's check out today's video. So the first thing which I feel should be there in your closet should be a sweater dress. And why a sweater dress is because they are very easy to style, they look stylish, at the same time keep you warm. Like look at this one which I'm wearing here. This I have actually got from a thrift market and which is Sarojini Nagar. You must have seen it in my Sarojini Nagar video. So sweater dresses ke andar bhi aapki marzi hai. Aaj kal aapko bahut sare thrift market mein bhi bhale wo GK ho, chahe Lajpat Nagar ho, chahe Janpath ho, sab jagah par jo hai sweater ड्रेसेस की भरमार मिल जाएगी. बट इफ़ यू वॉन्ट यू कैन चेक आउट जारा, H&M, AJIO, Myntra एंड ऑल दीज वेबसाइट्स ऑल्सो फॉर स्वेटर ड्रेसेस. और वहाँ पर भी आपको काफ़ी रीजनेबल प्राइस में स्वेटर ड्रेसेस मिल जाएंगी. स्वेटर ड्रेसेस जहाँ पर स्टाइलिश लगती हैं वहीं पर एट द सेम टाइम वो कम्फर्टेबल टू वेयर भी होती हैं. सो इफ़ यू वॉन्ट टू स्टाइल समथिंग फॉर विंटर्स विच कैन गो फ्रॉम योर ऑफिस वेयर टू पार्टी वेयर, दिस इज समथिंग यू कैन थिंक अबाउट पुटिंग योर मनी इन टू. ऑल्सो दे कैन बी लेयर्ड इन मल्टीपल वेज. जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि मैंने इसके ऊपर एक वेस्ट स्वेटर इसके साथ लेयर कर लिया है. नाउ इफ यू फीलिंग मोर कोल्डर यू कैन ऐड एन ओवरकोट टू, या आप चाहो तो ब्लेजर्स ऐड कर सकते हो. देयर मल्टीपल वेज यू कैन स्टाइल योर स्वेटर ड्रेसेस विद. यहाँ पे मैंने लॉन्ग बूट्स के साथ स्टाइल किया है. आप चाहो तो इनको स्नीकर्स के साथ भी पहन सकते हो या फिर चंकी बूट्स के साथ स्टाइल कर सकते हो. तो काफी वर्सेटाइल पीस होता है स्वेटर ड्रेस एंड दिस इज व्हाई आई लव टू कीप देम इन माय विंटर क्लोजेट. नाउ लेट्स चेक आउट व्हिच इज माय फेवरेट सेकंड addition in the sweater section. So next thing which I like to include are your slim fit turtlenecks. Without slim fit turtlenecks, I don't think so your winter wardrobe gets completed. They look chic. They are always a good way to layer your clothing. आप इनको बहुत सारे ways में style कर सकते हो, उसके अंदर कोई भी doubt नहीं है. आपकी choice के ऊपर है कि आप किस turtleneck में invest करना चाह रहे हो. Do you want to invest into thicker ones or slimmer ones? But मेरा जो favorite all time रहता है वो एक स्लिम नेटवेयर इन टर्टल नेक्स भी रहता है. यहाँ पे मैंने जो है स्वेटर टर्टल नेक पहना हुआ है अंदर. बट आप चाहो तो नॉर्मल टर्टल नेक्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हो जो कि नेट फैब्रिक में हो बट ज़्यादा थिकर नहीं हो. उससे क्या होगा, वो आपके अंडर लेयर्स की तरह भी एक्ट करेंगे. टर्टल नेक्स आपके आउटफिट को काफ़ी अपलिफ्ट कर देते हैं एंड आई डोंट थिंक सो कि आपको ज़्यादा कलर्स में इन्वेस्ट करने की भी ज़रूरत है. अगर आपके पास एक ब्लैक एंड वाइट है दैट विल ऑल्सो डू द जॉब. आई एम नॉट लाइंग व्हेन आई एम सेइंग दैट कि मेरे पास हार्डली 2-3 कलर्स थे टर्टल नेक में फ्रॉम लास्ट 3-4 ईयर्स. आई गेस दिस ईयर आई हैव इंक्लूडेड 2-3 मोर कलर्स. अदरवाइज 3-4 साल से मेरे पास यही ब्लैक, ब्राउन एंड व्हाइट कलर का टर्टल नेक था जो कि मैंने अपने वार्डरोब में इंक्लूड किया होता था और मैं उसको रीस्टाइल करती रहती हूँ विद डिफरेंट डिफरेंट पीसेस. आप इनको चाहो तो स्कर्ट्स के साथ पहन सकते हो, ट्राउजर्स के साथ पहन सकते हो, डेनिम्स के साथ पहन सकते हो. योर मिनी स्कर्ट्स विल ऑल्सो लुक गुड विद इट. सो देर आर मल्टीपल वेज यू कैन स्टाइल योर टर्टल नेक. सो आई बिलीव दैट यू शुड इंक्लूड अ टर्टल नेक, probably a black or white in your closet and you will literally thank me later because ये आपके outfit को काफ़ी uplift कर देता है. आपके decision making जो है कि आपको क्या outfit आज पहनना है उसकी choices को भी ये काफ़ी हद तक sort कर देता है because आप किसी के साथ भी इसको style करोगे ये हमेशा अच्छा और chic ही लगेगा.
So that was about my second favorite sweater to include in your winter wardrobe. Now let's move on to the third one. Sweater vests have been trending since the longest time possible, and they look really stylish. So I would also recommend you guys to include one of these into your closet. You can go ahead and feel with the safer options, which are black, beige, neutral shades anywhere. Otherwise, agar aapko lagta hai ki you can go ahead and color block, then bahut sare printed vests bhi aate hain, ya fir jo ek patterned vests aate hain, wo bhi aap apne closet mein include kar sakte ho. But if you just want to play safer, the solid colors are the most easiest way to pair them. Agar aap chaho to inko jaise maine yahan pe layer kiya hua hai, is tarah se bhi layer karke style kar sakte ho. Otherwise, you must have seen quite a lot many styles जहाँ पे आप खाली sweater vest को भी as a top use कर रहे होते हो. If you want, you can invest into thick, comfy knits जो कि आप layering के लिए utilize कर सकते हो. Otherwise, जैसे कि मैंने ये वहाँ पे जो पहना हुआ है वो H&M का है, वो काफी lighter version है, वो भी layering में काफी effective रहता है क्योंकि एक additional layer के साथ वो style भी add करता है. At the same time, uncomfortable vibe नहीं देता. Now it's your choice if you want to go for fitted knit vests or you want to go for oversized one. I usually like to go for something which is on the oversized side, but again, it's your choice. आपका जिस हिसाब से style है, आप उस हिसाब से fit अपने लिए choose कर सकते हो. And not only that, sweater vests इतने versatile हैं कि आप इनको shirts के साथ भी style कर सकते हो, आप इनको turtlenecks के साथ भी style कर सकते हो, chunky knits जो होते हैं उनके ऊपर भी पहन सकते हो. तो काफी अच्छे लगते हैं, काफी stylish look भी provide करते हैं. तो जब आप कुछ staples अपने winter wardrobe में include करना चाहते आते हो तो स्वेटर वेस्ट आपको जरूर जरूर कंसिडर करना चाहिए, बिकॉज वो काफी स्टाइलिश लगते हैं, ट्रेंडी भी लगते हैं, एट द सेम टाइम दे आर क्वाइट वार्म एज वेल. नाउ दैट वाज माय थर्ड स्वेटर फिट व्हिच आई एब्सोल्युटली लव. नाउ लेट्स चेक आउट व्हाट इज द नेक्स्ट वन. सो द नेक्स्ट फेवरेट ऑफ माइन इज अ क्रू नेक स्वेटर, और यू कैन कॉल इट राउंड नेक ऑल्सो. फर्स्ट ऑफ ऑल, इट्स अ वेरी ऑर्डिनरी स्वेटर, नॉट लाइक इट हैज समथिंग फैंसी कंपेयर्ड टू अदर स्वेटर्स, लाइक यू नो व्हेन यू हैव दोज टर्टल नेक्स, mock necks, v-necks, but at the same time, it is something which has been a classic beauty in winter wardrobe. In spite of being ordinary, it is something which has always been a classic piece in winter wardrobe and something which cannot be ignored because it is so versatile to style. Plus, it can uplift any outfit of yours. So how you have a little black dress in your closet, this is how I take a crew neck as well. And there's so many ways you can style it with. आप चाहो तो इसको turtle necks के साथ style कर सकते हो, या आप चाहो तो इसके ऊपर again overcoats पहन सकते हो, इसके अंदर shirt डालकर भी इसको style कर सकते हो, जिस तरह से मैंने किया हुआ है. ये जो crew neck या round neck sweaters हैं, ये बहुत सारे colors and patterns में आते हैं. However, I like to stay with the basics, which are either black, white, navy. ये मेरे कुछ basic colors हैं, which I try to include in my closet. And reason being कि ये एक तो बहुत अच्छे layering piece की तरह भी act करते हैं colors. एंड ऑल्सो वेरी इजी टू पेयर भी होते हैं. तो किसी भी वार्डरोब के अंदर अगर आपको थोड़ी सिंप्लिसिटी और क्लासीनेस एड करनी है तो आप ये कुछ कलर्स इंक्लूड कर सकते हो. नाउ विद द क्रू नेक्स, एज आई सेड कि आप इनको किसी भी चीज़ के साथ स्टाइल कर सकते हो, ये डेनिम वाले लुक को भी अपलिफ्ट कर सकते हैं बहुत ईजिली. जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, मैंने इसको एक डेनिम स्कर्ट के साथ स्टाइल किया है विद अ शर्ट, एंड उसके ऊपर मैंने क्रू नेक स्वेटर डाला है, मैंने बूट्स डाले हैं. आप इसके साथ एक अच्छा सा बैग कैरी कर सकते हो एंड यू विल बी गुड टू गो. सो दिस इज द नेक्स्ट स्टेबल पीस इन my wardrobe. And now let's talk about the next one. So next one, which is staple in my wardrobe and which is a classic piece actually, is a striped sweater. So striped sweater is something jo ki aap season by season har bar dekhoge ki har brand zarur include karti hai. That is because it is a timeless sweater style which is in the form of elevated basics. In the sense, what does elevated basics means? Matlab ye ek basic sweater hai, but isko pehante hi aapke pure आउटफिट के अंदर इतना क्लासीनेस ऐड हो जाता है, इतना एफर्टलेस लुक क्रिएट हो जाता है कि वो दिखाई देता है, ऐसे लगता है कि आपने लिटरली अपने आउटफिट के अंदर कुछ तो ऐसा किया है विच इज़ रियली मेकिंग इट लुक वेरी अपलिफ्टेड. बट होता क्या है, बस आपने कुछ पीसेस ऐसे पहने होते हैं जो कि ऑटोमेटिकली आपके आउटफिट को काफ़ी अच्छा लुक दे देते हैं. सो ये आपकी चॉइस के ऊपर है कि आप फिटेड स्ट्राइप स्वेटर में इन्वेस्ट करना चाहते हो या लूज निट में. हाउएवर जिसमें भी आप इन्वेस्ट करोगे वो ऑल टुगेदर अच्छा ही लगेगा. आप इसको हाई वेस्टेड ट्राउजर्स के साथ स्टाइल करो एंड नीचे चाहो तो स्नीकर्स डाल लो, या फिर जिस तरह से मैंने बूट्स पहने हैं आप वो भी कर सकते हो और काफ़ी शीक लुक लगता है. अगर आपका जो ये स्ट्राइप स्वेटर है वो लूज हो तो आप इसके नीचे रिब्स
स्कर्ट्स भी डाल सकते हो, निट स्कर्ट्स डाल सकते हो, जो कि इसको काफी स्टाइलिश लुक देंगी. एंड बिसाइड दैट ऑल्सो ये डेनिम्स के साथ भी काफी अच्छा और कैजुअल वाइब का लुक देता है. सो आई वुड सजेस्ट दैट आप भले ही ब्लैक एंड व्हाइट स्ट्राइप्स में या फिर जैसे मैंने यहाँ पर व्हाइट एंड नेवी स्ट्राइप्स पहनी है, इस तरह से कोई भी ऐसे एक स्वेटर पीस में जरूर जरूर इन्वेस्ट करो. एंड यू आर गोइंग टू सी द चेंज दैट इट लुक्स रियली नाइस ईदर टक्ड इन और सिंपली पुट आउट. It will absolutely look very chic and stylish at the same time. I have always loved chunky knit sweaters. अगर आपने मेरी last winter styling video देखी होगी तो वहाँ पे भी मुझे देखा होगा कि मैंने same sweater को ही कितनी बार style किया होगा. And I absolutely love. और मैं ऐसा नहीं है कि बहुत सारे chunky knits में invest कर लेती हूँ, मैं एक दो कुछ stylish pieces खरीदती हूँ. So I invest into chunky knits which are neutral in color. And अगर आपको कुछ colored pieces पसंद है तो आप वो भी खरीद सकते हो. मुझे neutral shades इसलिए पसंद आते हैं बिकॉज एक तो उसके थ्रू मल्टीपल आउटफिट्स क्रिएट हो जाते हैं, एट द सेम टाइम वो काफ़ी शीक और स्टाइलिश लुक देते हैं. सो आप इसको अगेन जैसे कि मैंने यहाँ पे ट्राउजर्स के साथ स्टाइल किया है विद हाफ टक्ड इन, इस तरह से स्टाइल कर सकते हो. चंकी निट स्वेटर्स फ्लेयर्ड स्कर्ट्स के साथ भी काफ़ी अच्छा लुक देते हैं, तो आपको काफ़ी रनवे वाली वाइब्स आएंगी. आप उस तरह से भी अपने चंकी निट्स को स्टाइल कर सकते हो, या अगर आपको चाहिए तो आप इनको शॉर्ट्स के साथ भी पेयर कर सकते हो, डेनिम्स के साथ भी पेयर कर सकते हो. तो बेसिकली एक वार्डरोब का क्लासिक पीस है जो कि स्टेपल होने के साथ साथ बहुत ही स्टाइलिश भी है. तो आप इस तरह का, जैसे मैंने कोई स्वेटर पहना है जो कि थोड़ा हैवी लुकिंग हो, यहाँ पे जैसे इसमें केबल नेट वीविंग हो रखी है, आप इस तरह का कुछ पिक कर सकते हो. ये चंकी निट स्वेटर मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी कोजी एंड वार्म भी है. ये मैंने H&M से लिया था एंड आई एब्सोल्युटली लव इट. ऐसा ही एक मेरे पास ग्रे कलर के अंदर भी है जो कि अगेन मैंने H&M से लिया था. तो मेरे पास एक दो तीन कलर्स हैं ये जो कि मुझे काफ़ी अच्छे भी लगते हैं एंड मैं इनको बहुत सारे वेज में स्टाइल भी कर लेती हूँ. सो ये था मेरा लास्ट फेवरेट पिक फॉर स्वेटर्स एंड आई होप यू रियली लाइक दीज पिक्स ऑफ माइन. दीज आर माई वार्डरोब स्टेपल्स एंड ये मेरे विंटर क्लॉजेट से कभी बाहर नहीं जाते हैं एंड दे हैव लास्ट क्वाइट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. एंड आई एम श्योर अगर ये आप तीन चार पीसेस ही रखोगे तो भी आपका विंटर वार्डरोब ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा. सो दोज वर माई फेवरेट स्वेटर्स. आई Hope you really liked them, and if you did, make sure you like, share, comment, and subscribe. Also, these are my social media channels. Make sure you look into them as well, as I upload daily content on my social media too. If you have not turned on your notification bell, make sure you do that because you won't get to know that I'm uploading weekly videos, and I'm sure you wouldn't want to miss that. I wouldn't want you to miss that as well. It will help with the algorithm. Thank you for watching today's video, guys. I'm going to see you in my next one. Until then, lots of love to you guys. I'll see you. Bye-bye. And enjoy your winters.